हेलो दोस्तों, नमस्ते, प्रणाम। आप सभी लोग कैसे हैं? उम्मीद कर रही हूँ आप लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अच्छे से होंगे। और आप सभी के बीच मैं एक सोहर गीत सुनाने जा रही हूँ। आप सभी को अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब जरूर करना दोस्तों। आप सभी के बीच मैं सोहर गीत प्रस्तुत करने जा रही हूँ। कहवा जनमे श्री राम तो कहवा में लक्ष्मण हो। कहवा जनमे श्री राम तो कहवा में लक्ष्मण हो। सखिया कहवा नाम है कन्हैया तो बाजेला बधाइया नु हो। सखिया कहवा नाम है कन्हैया तो बाजेला बधाइया नु हो। अयोध्या में जन्मे श्री राम वहीं पे भैया लक्ष्मण हो। अयोध्या में जन्मे श्री राम वहीं भैया लक्ष्मण हो। सखियाँ गोकुल में जन्मे है कन्हैया तो बाजेला बधाइया नु हो। सखियाँ गोकुल में जन्मे कन्हैया तो बाजेला बधाइया नु हो। अयोध्या में जन्मे श्री राम वहीं पे भैया लक्ष्मण हो। अयोध्या में जन्मे श्री राम वहीं भैया लक्ष्मण हो। सखियाँ गोकुल में जन्मे कन्हैया तो बाजेला बधाइया नु हो। सखियाँ गोकुल में जन्मे कन्हैया तो बाजेला बधाइया नु हो। के का मारे श्री राम तो के का भैया लक्ष्मण हो। सखियाँ के करा के मारे कन्हैया तो बाजेला बधाइया नु हो। सखियाँ के का मारे है कन्हैया तो बाजेला बधाइया नु हो। रावण के मारे श्री राम वहीं के भैया लक्ष्मण हो। रावण के मारे श्री राम वहीं के भैया लक्ष्मण हो। सखियाँ कंसा के मारे कन्हैया तो बाजेला बधाइया नु हो। सखियाँ कंसा के मारे हैं कन्हैया तो बाजेला बधाइया नु हो। हमारे जुकाम हो गया है दोस्तों, और कुछ मेरा गले में खिचखिच है और आवाज़ सही नहीं निकल रही है, लेकिन वीडियो मेरा बनाना है, नहीं तो रोज़ मैं डालती हूँ, एक वीडियो ज़रूर डालती हूँ लोग। और आप लोग सपोर्ट ज़रूर करना दोस्तों।